ये है भाई, एक ये कलदुमी कलचोची मादा है, ठीक है। ये आंखें आप देखिए, ठीक है मादा की। ये देखिए, ये आप दुम देख लीजिए इसकी। ये देखिए, छोड़ के दिखा देते हैं, फिर आपको प्राइस बताते हैं सिंगल मादा की क्या पड़ने वाली है, ठीक है। ये देखिए आप, ये है भाई सिंगल मादा, ठीक है। खड़ाना आप देख लीजिए, सिंगल मादा आपको जो है 600 रुपये की पड़ेगी भाई, ठीक है। अब देख लीजिए।